السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل، واجعلنا للمتقين اماما. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وتقبل منا فانك خير المتقبلين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. تمام حضرات و خواتین سے گزارش ہے ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. آمين يا رب العالمين. الحمد لله، اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے، بہت شکر ہے آپ لوگوں کی طرف سے جو ہے وہ مجھے بہت ہی زبردست کام جو ہے وہ موصول ہوا، اور تقریباً آپ تمام حضرات اور خواتین نے جو ہے مجھے کام سبمٹ کیا ماشاء اللہ، اور ہو سکتا ہے میں نے کسی کو جواب نہیں دیا ہو تو انشاءاللہ ان کو بھی میں آج یا کل میں انشاءاللہ جواب ضرور دے دوں گا. باقی میجورٹی کو میں نے جو ہے وہ جواب تقریباً دے دیا تھا، اور اس کے اندر جو ہے وہ ایک چیز جو کہ میں کوشش کروں گا کہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں. میرے پاس جیسے کوئی رائٹنگ کا معاملہ آتا ہے تو ہاؤ ٹو فالو دا لائن رول، اس طریقے سے ہم انگلش میں وی فالو دا فور لائن رول ان انگلش نا، تو اسی طریقے سے عربک الفابیٹس کے بھی لائن رولز ہوتے ہیں. تو ایک مرتبہ اگر آپ اس لائن رولز کو سیکھ لیں تو آپ کی جو عربک رائٹنگ ہے وہ بہت زبردست ہو جاتی ہے. تو اس کے اندر کچھ چیزیں ہیں، اور ہمیشہ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ اس کو ڈفرینس مطلب اس کو الگ کریے گا، ڈفرینشیٹ کریے گا اردو سے، فرام اردو، ٹھیک ہے نا. ایک ہمارا اردو رسم الخط ہے، ایک ہمارا عربی رسم الخط ہے. تو عربی رسم الخط جو ہے وہ بہرحال الگ ہے طور، اور جو لکھنے کا طریقہ ہے وہ بھی. تو کچھ حضرات و خواتین میں میں نے دیکھا کہ اس میں مجھے تھوڑا سا کنیکشن کی ضرورت ہے. ان شاء اللہ دیکھیں میں کوئی نہ کوئی آپ لوگوں کو جو ہے اس کا چارٹ بھیجوں گا، اور اس کو میں آپ کو ان شاء اللہ ایکسپلین بھی کر دوں گا کہ ہاؤ ٹو رائٹ کریکٹلی ان عربک. تو اس میں ان شاء اللہ دیکھیے گا آپ لوگوں کو کافی سیکھنے کو ملے گا. ان شاء اللہ وہ کچھ لوگوں کا جیسے کہ میں نے بتایا آپ کو کہ جن کا چیک نہیں ہو سکا، میں نے جن کو ابھی تک جواب نہیں دیا ہے، ہو سکتا ہے کسی کو میں نے چیک بھی کر لیا ہو لیکن جواب نہ دیا ہو. تو لیکن یہ کہ بہرحال میں ایک مرتبہ پھر اوور ویو کروں گا، اور آپ ضرور اپنا نام لکھ دیا کریں آخر میں کہ جس نے بھی کام کیا ہے نا، آخر میں صرف اپنا نام لکھ دیں ان شاء اللہ، اس سے ذرا آسانی ہو جاتی ہے. تو مجھے مارکنگ میں آسانی ہو جاتی ہے کہ ہاں بھائی میں نے اتنے لوگوں کا چیک کر لیا ہے اور اتنے لوگ رہ گئے ہیں، ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اس کا بہت اثر دیں گے. ہم اپنی کلاس آج کی ان شاء اللہ شروع کر دیں. جی عمران بھی آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ تھوڑی سی آواز آپ کی ذرا کم آ رہی ہے. دیکھیں اب بہتر ہوئی تھوڑی؟ جی کچھ بہتر تو ہوئی ہے. ہاں دیکھیں میں اصل میں تھوڑا سا بعض وقت ایسا بھی ہوتا ہے کہ اگر آہستہ بولتا ہوں تو ایسا ہوتا ہے، جب میں تھوڑا سا تیز بولنا شروع کروں گا نا ان شاء اللہ کلاس کے دوران تو دیکھیے گا آواز آٹومیٹکلی سیٹل ہوگی. دیکھیں اب تھوڑی سی بہتر ہو گئی ہوگی. جزاک اللہ خیر. ہاں بھیا آپ کو مل جاتا ہے ان شاء اللہ. تو تھوڑا سا میں ان شاء اللہ زور سے بولوں گا تو پھر آپ لوگ کو آواز آ جائے گی، ٹھیک ہے. تو ان شاء اللہ ہم اپنا آج کا لیسن شروع کرتے ہیں، اور آج کا لیسن جو ہے وہ ہم نے پڑھنا ہے. اب ہم نے تھوڑا سا پرانی کتاب کی طرف آنا ہے، ٹھیک ہے. ہم نے ماشاء اللہ کمپاؤنڈس پڑھ رہے تھے ہم، اور کمپاؤنڈ میں ہم نے پہلا اپنا کمپاؤنڈ پڑھا ہے وہ ہے جار اور مجرور، یعنی کہ پریپوزیشن پلس ناؤن، ٹھیک ہے. تو وہ ہم نے یہ پہلا پریپوزیشن پلس ناؤن ہم نے پڑھ لیا الحمدللہ، اور میں نے آپ کو جو فیمس جو پریپوزیشنز ہیں وہ لکھوائے تھے، فی، علی، من، الا، اور لامز لی اور بازیر بی، ٹھیک ہے. فی کا مطلب ہے ان، اعلیٰ کا مطلب ہے آن، من کا مطلب ہے فرام، اور الا کا مطلب ہے ٹو ٹورڈز، اور لام سے دی کا مطلب ہے کے لیے، فار،
और बाजिल बी का मतलब मैंने आपको तीन लिखवाए थे, विद, ऑन और एट, ठीक है। साथ भी कहते हैं, पर भी कहते हैं, पे भी कहते हैं, तो बाजिल बी के तीन मतलब थे। और बहुत सारे जो प्रपोजिशन से मैंने आपको अभी लिखवाए नहीं है, तो हम पढ़ेंगे तो शायद इंशाल्लाह हमारे सामने आएगा, तो मैं आपको बता दूंगा। देखें ये प्रपोजिशन, और इस प्रपोजिशन के बाद जो नाउन आ रहा है उसके नीचे ज़ेर आती है। मैं एक छोटा सा रिव्यू करूँ, सबसे पहले जो ओरिजिनल सारे अरबी में नाउन होते हैं वो दो पेज के साथ एंड हो रहे होते हैं, किताबुन, कलमुन, मकतबुन, मिफ्ताहुन, मस्जिदुन। हम उसको फिर कोई कंडीशन आती है तो उसके वो दो पेज हटते हैं। पहली कंडीशन हमने पढ़ी, अल लगाते हैं हम तो वो दो पेज एक पेज में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है ना। तो वो किताबुन था, हमने उसमें अल लगाया तो वो बन गया अल किताबू, और अल के अपना अपना एक मतलब है, अल का मतलब होता है द, और जब अल लगाने की वजह से आखिर से फिर हम एक पेज हटा देते हैं तो अल किताबू बन जाता है। फिर हमने जो तीसरी चीज़ पढ़ी हुई है एराब के हवाले से, वो प्रेपोजिशन से अल किताबू था, उसके अंदर हमने फ़ी लगा दिया तो फ़ी लगाने की वजह से, प्रेपोजिशन लगाने की वजह से नाउन ज़ेर में आ जाता है, फिल किताबी, ठीक है। और अगर आपने फ़ी लगाया है प्रॉपर नाउन पे, तो जाहिर बात है आखिर में एक ज़ेर आएगा। अगर आप फ़ी लगा देंगे कॉमन नाउन में, मिसाल के तौर पर किताबुन था, आपने उससे पहले फ़ी लगा दिया, तो किताबुन आपको पता है शुरू में किताबुन के अल तो नहीं है, तो जब आपने फ़ी लगाया या कोई सा भी प्रेपोजिशन आप लगाएंगे कॉमन नाउन से पहले, तो क्योंकि कॉमन नाउन के एंड में दो पेश होती हैं तो आप दो ज़ेर आ देंगी, तो वो किताबुन बन जाएगा फ़ी किताबिन, ठीक है ना। कलमुन बन जाएगा फ़ी कलमिन या अला कलमिन। तो इस तरह अगर आखिर में मतलब अगर प्रॉपर नाउन होता है तो एक पेश या एक पेश ज़ेर में चेंज हो जाता है, और कॉमन होता है तो वो दो होते हैं इंशाल्लाह। तो ये हमने पढ़ा था, आज हम उसकी थोड़ी सी एप्लीकेशन करेंगे, और आज हम डुअल भी पढ़ेंगे। अरबी ज़बान के अंदर मुसन्ना भी है, मैंने आपको बताया ना कि अरबी ज़बान एक तो ये है कि हर ज़बान में देखें आप सिंगुलर और प्लूरल होते हैं, एक तो सिंगुलर कहते हैं है ना वाहिद, और एक से ज़्यादा वो है प्लूरल, प्लूरल्स हैं और जिन्हें हम जमा कहते हैं उर्दू में भी, तो वाहिद जमा उर्दू में भी है और सिंगुलर प्लूरल ये है इंग्लिश में भी है। अरबी ज़बान के अंदर ऐसा नहीं है, अरबी कहती है एक, दो और फिर दो से ज़्यादा, ठीक है। तो एक और दो को हम अलग अलग काउंट करते हैं, फिर दो से ज़्यादा को हम वो जमा में लेके आते हैं, ठीक है। तो आज हम वो भी पढ़ेंगे इंशाल्लाह कि उसको हमने किस तरह करना है। पहले हम अपना लेसन शुरू करते हैं इंशाल्लाह, जो कि हमारा प्रपोजिशन से रिलेटेड है, ताकि हमारा एक वो ओवरव्यू हो जाए और उसके अंदर थोड़ा सा काम भी होगा, जो कि होमवर्क होगा वो आप लोग इंशाल्लाह घर पर अपने कर लीजिएगा इंशाल्लाह, वो फिर हम लेसन के एंड में देखेंगे। तो आज हम पुरानी किताब से पढ़ रहे हैं, लेकिन हम मैंने बताया ना कि इस कोर्स को हमने डिज़ाइन ऐसे किया है आपकी फैसिलिटेशन के लिए कि आप बहुत सारी किताबों का निचोड़ है समझ लें एक तरह से, तो इसीलिए हम आगे जाके और भी कुछ किताबों से कोई ना कोई लेसन पढ़ेंगे। एक मतलब कॉन्सेप्ट आपके आ जाएगा ना, तो खुदन ने कोई भी आप किताब खोलेंगे अरबी की, आप बहुत आराम से उसको पढ़ लेंगे, कॉन्सेप्ट वाज़े होना ज़रूरी है, ठीक है। आइए चलते हैं हम आज के लेसन की तरफ। अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा ये तो हमारा किताब हमारी ये है जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अद्दरुस्सुत्तासिया, ठीक है। तो हम एक काम ही करते हैं, हम दो लोगों से शुरू करेंगे पहले, ठीक है। शुरू की दो लाइनें ज़ुबैर भाई आप पढ़िए, शुरू की दो लाइनें, ठीक है, और आप पढ़ेंगे तो तर्जुमा भी साथ में करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल कलम फिल जेबी, ठीक है, कलम जेब में है, ठीक है। ऐन अल कलम, कलम कहाँ है, अल कलमुल फिल जेबी, दोबारा पढ़िए, कलम अल कलम फिल जेबी, ठीक है, कलम जेब में है, ठीक है। महमूदु फिल गुरफा, देखिए इसको महमूद जो है ना, ये महमूद जो है ना ये उर्दू में हम इसको बोलेंगे महमूदुन, महमूदुन फिल गुरफाती, ठीक है। महमूद कमरे में है, ठीक है। महमूद कहाँ है, महमूद कमरे में है, ठीक है। अब हमें दो लोग चाहिए, एक हमें चाहिए बाबर भाई और एक हमें चाहिए इमरान भाई। बाबर भाई आप सवाल करेंगे, इमरान भाई आप जवाब देंगे,
ठीक है, बाकी सब अपने आप को म्यूट कर लें प्लीज। माज़ा फिल जाइब। अच्छा, आपने एक सवाल करना है और फिर तर्जुमा भी करना है। अच्छा, माज़ा फिल जाइब, जेब में क्या है? ठीक है इमरान भी, आपने जवाब देना है। अल कलम फिल जाइब, कलम जेब में है। ठीक है, नेक्स्ट। यह जेब में कलम होगा, यह कलम जेब में है। जेब में द पेन इज इन द पॉकेट, है ना, कलम जेब में है। ठीक, ओके। मैन मन फिल गुरफती, कमरे में कौन है? महम्मदुन फिल गुरफ, महमूदुन फिल गुरफती, महमूद कमरे में है। मिन फिल बैती, नहीं मिन नहीं होगा, मिन फिल बैती। अगर आपने मिन कहा ना, एक सेकंड, अगर आपने मिन कहा तो इसका मतलब होगा फ्रॉम, आपने जबर लगा के कहना है मन फिल बैती। मन फिल बैती, घर में कौन है? फातिमा तु फिल बैती, फातिमा घर में है। माशाल्लाह। मन फिल मस्जिदी, मस्जिद में कौन है? खालिदुन फिल मस्जिदी, खालिद मस्जिद में है। संत, माशाल्लाह। ठीक है, अब नेक्स्ट जो टू लाइंस है वो आप पढ़ेंगी, अंबर आप पढ़ेंगी इंशाल्लाह, जो नेक्स्ट टू लाइंस है आला के साथ। जी जी, बिस्मिल्लाह। अल किताबु अलल मक्तबी, किताब मेज पर है। अइनल किताबु, किताब कहाँ है? अल किताबु अलल मक्तबी, किताब मेज पर है। नेक्स्ट भी पढ़नी है? जी जी बिल्कुल, नेक्स्ट पढ़िए। जी, महमूदुन अल सतही, सतही क्या होता है? सत इज एक्चुअली द रूफ, रूफ, ओके, द टॉप। महमूद छत पर है, छत कहेंगे? जी छत कहेंगे। जी, अइना महमूदु, महमूदुन, महमूद कहाँ है? देखिए महमूद ये ना हम उर्दू में कहते हैं, अरबी में कहेंगे अइना महमूदुन, अइना महमूदुन। जी, महमूद किधर है? महमूदुन अल सत ही, महमूद छत पर है। एक्सेलेंट, माशाल्लाह। ठीक है, अब हम दो लोग पढ़ेंगे इंशाल्लाह, एक तो असरा, एक सेकंड में चेक करता हूँ जिनके नाम याद है, और हाँ असरा और फरीहा आप दोनों ने पढ़ना है। ठीक है, और एक सवाल करेगा, यानी असरा आप सवाल करें और ट्रांसलेशन करें, और फरीहा आप जवाब दें और ट्रांसलेशन करें। अच्छा, वो फोकस का क्या मतलब है? फलुका, फलुका का मतलब होता है, चलिए अभी आप नहीं पढ़े, आप ऊपर रहे, अभी आप देखें आला जो है ना, हम आला की सीरीज में, आला में जो नीचे सवाल जवाब दिए ना, तो आपने आप असला बात कर, माजा, जी जी माजा, जी आपने सवाल पढ़ना है सिर्फ और उसका उसकी ट्रांसलेशन कर दी। ठीक है, ओके। माजा अलल किताबी, वेयर इज द बुक, नहीं माजा, माजा का मतलब क्या है? व्हाट, व्हाट, व्हाट इज इन द बुक, नहीं दोबारा देखिए, What is on the book? जी, what is on the book? जी, what is on the book? ठीक है, ठीक है। Book क्या है? अच्छा। जी, फरीहा जवाब दीजिए। अलमु अलल किताबी, the pen is on the book. Very good. Second question. मन अलस सत्ही, मन अलस सत्ही, what is on the roof? नहीं, मन किसे कहते हैं? Oh, who is on the roof? Who is on the roof? Exactly. जी, जवाब दीजिए। Mahmoodun ala sathi, Mahmood is on the roof. Very good. Ji. Maza ala shajara. Ab pura padhiye, aakhir mein kya aayega? Maza shajarati. Ji. Maza ala shajarati. Maza ka matlab kya padha aapne? What is on? What is in the tree? What is on? Matlab kya aala ka matlab? On the tree. What is on the tree? What is on the tree? फरिया अल अल उस्पूरु अल शजरती,
the pigeon. Pigeon is on the tree. Husfur. Husfur is sparrow. Sparrow. The sparrow is on. Sparrow. चिड़ा जो होता है ना चिड़ा मतलब चिड़िया का जो मतलब मुज़क्कर है चिड़ा उसको अल हुस्फूर कहते हैं अल हुस्फूर अला शजर होती द स्पैरो इज ऑन द ट्री ठीक है ना माशाल्लाह ठीक है जज़ाकुल्लाह खैर आप म्यूट कर लें अच्छा कौन रह गया है मेरे पहले ये देखो अच्छा हाँ आफ्ताब भाई भी रह गए अभी भी आए और हमाद भाई रहते हैं और शुएब भाई रहते हैं ठीक है हमाद भाई और शुएब भाई अब आप दोनों ने पढ़ना है फौको और तहता ठीक है तो हमाद भाई आपने सवाल करना है और शुएब भाई आपने जवाब देना है ठीक है फौका का मतलब होता है अबव अबव ठीक है और तहता का मतलब होता है अंडर तहता का मतलब होता है अंडर यानी कि फौका मतलब ऊपर तहता मतलब नीचे और ये भी प्रेपोजिशंस में आप इसको काउंट करेंगे ठीक है दे ऑल्सो एक्ट एज अ प्रेपोजिशन ठीक है जी अब स्टार्ट करें समाउ फौकना आइना समाउ समा का क्या मतलब था अच्छा आसमान आसमान एक सेकंड देखें सिर्फ एक बंदा बोलेगा जी आसमान ऊपर है फौकना इसका क्या मतलब है लेकिन ना जो है ना ना का मतलब होता है अस हम आसमान हमारे ऊपर है अस्समाउ फौकना अच्छा अस्समाउ फौकना आसमान हमारे ऊपर है ना जो है ना हां ये ना जो है ना ये हमारा वाला है ना ना जैसे हमने पढ़ा था रब्बना ए हमारे रब आतीना दीजिए हमें ठीक है ना तो वो ये ना ना जो हमने पढ़ा था ना तो जो प्रोनाउंस कर रहे थे हमने ये उसमें अस्समाउ फौकना द स्काई इज ऑन अस आसमान हमारे ऊपर है आसमान कहाँ है जी जवाब दीजिए अस्समाउ फौकना आसमान हमारे ऊपर है वेरी गुड अब दोबारा पढ़िए अस्सफु फौकना अस्सफु क्या होता है अच्छा मैं बताऊँ शायद थोड़ा सा मुझसे भी गलती हुई है समझने में अस्सक़्फ़ु कहते हैं छत को और सतह कहते हैं मेरे ख्याल में फ्लोर को जमीन को मैंने आप लोगों को शायद ना वो गलत बताया अस्सक़्फ़ु छत को कहते हैं ठीक है ना एक सेकंड रुको अच्छा सत भी चढ़े और सक्फ भी छत है दोनों छत है सतह को भी मैंने सही बताया उसमें सर एक्सक्यूज मी जी जी इसमें सतह जो बताई गई थी पहले वो शायद ऊपर की छत को और ये सीलिंग जो है ये है ये सक्फु सक्फु जी बिल्कुल बिल्कुल सही ऐसी बात है मैं समझा कि शायद मुझसे गलती हुई है लेकिन सक्फु ऑन द रूफ हां लेकिन असक्फ जो है ना वो सीलिंग है बिल्कुल जो हमारी आंखों से नजर आ रही है जी ठीक है जज़ाकुल्लाह खैर ज़ुबैर भाई असक्फु फौकना जी द इसको भी हम ये कहेंगे द सीलिंग इज ऑन अस या द रूफ इज ऑन अस कह सकते हैं ठीक है ना जी पढ़िएगा शुएब भाई पढ़े थे वो सवाल कर रहे थे सवाल कंप्लीट हो गया उनका जी कहाँ है दोबारा पढ़ने का इसका आंसर है मैं पढ़ूं सर पढ़े अस्सक़्फ़ु फ़ौक़ना हमारे ऊपर छत है अइना सक़्फ़ु छत कहाँ है अइना सक़्फ़ु छत कहाँ है अस्सक़्फ़ु फ़ौक़ना छत हमारे ऊपर है ठीक है नेक्स्ट अल अर्ज़ु अल अर्ज़ु तहतना ठीक है अल अर्ज़ु क्या होता है अर्ज़ ज़मीन को कहते हैं अर्ज़ अच्छा सही अल अर्ज़ु तहतना ज़मीन हमारे नीचे है ठीक है ऐन अल अर्ज़ु ज़मीन कहाँ है एक्सेलेंट जी अल अर्ज़ु तहतना ज़मीन हमारे नीचे है वेरी गुड ऐन अत्तलासतु असल में ये तला आपको लग रहा है ये है थल्लासतु अइनत्तल्लासतु थल्लासा कहते हैं डस्टर को किसको सॉरी डस्टर डस्टर जिससे हम व्हाइट बोर्ड वगैरह हाँ जैसे जिसको हम व्हाइट बोर्ड वगैरह साफ करते हैं ना जिससे हम तो थल्लासा होता है जैसे जब टीचर पढ़ाते हैं जब अपना बोर्ड साफ करते हैं ना डस्टर से जी इट इज दैट डस्टर जी
सही, तो इसका मतलब है कि डस्टर कहाँ है? ब्लैक बोर्ड को, ब्लैक बोर्ड को नहीं, सिर्फ बोर्ड को, बोर्ड को डस्टर बोर्ड के नीचे है जी, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। सबूरत आखिरी में तहत सबूरती होगा जी, हाँ बिल्कुल ओके ठीक है ना, क्योंकि ये प्रपोजिशन है ना, होता है फाइनल, हाँ तहत प्रपोजिशन है जी बिल्कुल, एक्ट एज अ प्रपोजिशन जी ओके। आइनल हिर्रतु, ओके ये हिर्रतु क्या होता है? बिल्ली, बिल्ली कहाँ है? बिल्ली कहाँ है ठीक है। अल हिर्रतु तहतल कुर्सी, वेरी गुड, बिल्ली कुर्सी के नीचे है। अहसन माशाल्लाह, अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाए खैर दे ठीक है। आसान है देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह ये प्रेपोजिशंस हैं हमके साथ नाउंस के साथ यूज किया हुआ ठीक है। तो माशाल्लाह मुझे, मैं उम्मीद करता हूँ सबको माशाल्लाह समझ में आएगा, आसान है ये ठीक है। अच्छा ये आप लोगों का काम है, आप लोग ये करिएगा जरूर ठीक है ना, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। देखें अरबी में तर्जुमा कर दें, ए खालिद जी हाँ तुम्हारा भाई कहाँ है? मेरा भाई मदरसे में है, ये आप सब लिखिएगा ठीक है ना। तुम्हारे वालिद कहाँ हैं? मेरे वालिद मस्जिद में हैं। तुम्हारे उस्ताद कहाँ हैं? तो इसका तर्जुमा आप अरबी में करिएगा, और जो अरबी में हो उसका तर्जुमा आप उर्दू में करिएगा ठीक है। और ये जो वोकैबुलरी लिखी हुई है इसको आप अपनी नोटबुक पे लिखिएगा, इसको याद करिएगा वोकैबुलरी को ठीक है। सतफोन हो गया, सकोफोन हो गया, ये सब आपने जो है वो करना है, तो ये पूरा पेज आप लोगों का है ठीक है। तो और क्योंकि आप लोग पढ़ चुके हैं तो इसलिए मैं ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगा रहा, बस आप लोगों ने को ज़हन रखना है फ़ी आला मिन किला लाम जिली बाजिर भी, और ये फ़ौका तहता इस तरीके से इन फ्रंट है और एक बिहाइंड है। इन फ्रंट कहते हैं अमामा, अलिफ ज़बर आ, मीम अलिफ ज़बर मा और मीम ज़बर मा, मैं आपको लिख के दिखाता हूँ। अमामा और एक है अमामा ठीक है, ये वाली अलिफ आएगी इसके ऊपर ज़बर है, और अमामा ठीक है ये हो गया इन फ्रंट सामने, और बिहाइंड को कहते हैं खल्फा, खौ लाम और फा ठीक है। खल्फा लाम के ऊपर साकिन है, हमें इसका ख्याल रखना है कि लाम के ऊपर खलाफा नहीं है, ये है खल्फा, लाम के ऊपर साकिन है, खौ के ऊपर ज़बर है और फा के ऊपर भी ज़बर है। ये सारे अनचेंजेबल होते हैं, जहन में रखिएगा, ये अपनी जगह से हिलते नहीं क्योंकि इनके अपने मायने हैं ठीक है ना। अमामा इन फ्रंट खल्फा, तो फौका तहता अमामा और खल्फा, फौका तहता अमामा और खल्फा। मैंने आपको याद है जो अटैच्ड प्रोनाउंस करवाए थे, आप एक काम ये कर सकते हैं कि अपनी प्रैक्टिस के लिए फौका तहता अमामा और खल्फा जो सारी डायरेक्शंस हैं, फौका अबव तहता अंडर अमामा इन फ्रंट खल्फा बिहाइंड, इन चारों से आप इन चारों में प्रोनाउंस अटैच कर सकते हैं ठीक है। मिसाल के तौर पे देखें अमामहू इन फ्रंट ऑफ हिम ठीक है, इसी तरीके से अमामका इन फ्रंट ऑफ यू, अमामी इन फ्रंट ऑफ मी ठीक है ना, अमामना जैसे आपने अभी पढ़ा ना तहता और फौका, तहताना फौकना इस तरीके से, फौकहू ठीक है, फौकका फौकी जब आप इसमें यहाँ लगा दें, ऑन मी अस्समाउ फौकी आसमान मेरे ऊपर है ठीक है ना, अल अर्ज़ु तहती द अर्थ इज अंडर मी, अंता अमामी आप मेरे सामने हैं, मुहम्मदुन खल्फी मोहम्मद मेरे पीछे है। तो ये क्या है, वो जो हमने अटैच प्रोनाउंस किए थे, तो आप इन जो चार डायरेक्शन हैं अमामा खल्फा और फौका और तहता, आप इनके साथ क्योंकि ये डायरेक्शन हैं तो आप इनके साथ प्रपोजिशंस लगा सकते हैं। तो इस तरीके से क्या होता है अरबी ज़बान के अंदर, आप वो जितने भी अटैच प्रोनाउंस हैं वो इन चारों के साथ यूज़ हो सकते हैं, बाकी और प्रपोजिशंस के साथ वो इंशाल्लाह हम देखेंगे बाद में ठीक है ना, जब टॉपिक आएगा और आपको आसानी रहेगी तो थोड़ा आप पढ़ लेंगे इंशाल्लाह, तो आपको ऑटोमेटिकली सेंटेंस की कंस्ट्रक्शन समझ में आएगी ठीक है। तो ये अब हम आगे चलते हैं इंशाल्लाह जी। अदरसुल आशिर,
बहुत अच्छा लेसन है ये। देखिए मैं आपको बताऊं, बहुत ही आसान है। आपने करना क्या होता है डुअल बनाने के लिए, मैं आपको बता देता हूँ। सिंगुलर है अरबी जबान के अंदर, देखिए एक तो बात ये है कि आखिर ऐसा क्यों है। तो जैसा कि मैंने आपको शायद बताया था पहले, मेरे जहन में नहीं है, अरबी जबान के अंदर एक और फिर दो और फिर दो से ज़्यादा। तो अल्लाह ताला ने जोड़े की अहमियत वाजे करने के लिए, मतलब उलमा कहते हैं कि भाई अरबी जबान के अंदर दो जो है ना अल्लाह ताला ने अलग किया, क्योंकि अल्लाह ताला ने पूरी कायनात को जोड़े जोड़े बनाया है, ठीक है ना। इसीलिए ये दो का जो कॉन्सेप्ट है ये अरबी जबान के अंदर इसीलिए है ताकि वाजे हो सके अहमियत किस चीज़ की, जोड़े की, ठीक है ना, पेयर की। हर चीज़ दुनिया के अंदर जो है, और अल्लाह सुब्हानहु व तआला जोड़े से पाक है, अल्लाह सुब्हानहु व तआला जोड़े से पाक है बिल्कुल। तो जोड़े की अहमियत अल्लाह ताला की निशानियों में से है कि अल्लाह ताला ने हर चीज़ के इसीलिए जोड़ा बनाया है। तो उसकी अहमियत को ही वाजे करने के लिए अरबी जबान जो है वो उसके अंदर सिंगुलर है, एक है, दो है और फिर दो सिला, ठीक है ना। तो ये एक मोटी सी एक दलील दी है उलमा ने। आइए हम पढ़ते हैं, देखिए बहुत आसान है। किताबुन मिसाल के तौर पर, ठीक है, मैं अरे आज की डेट डाल देता हूँ। ठीक है, तो मिसाल के तौर पे किताबुन है, ठीक है, किताबुन। आपने सिर्फ और सिर्फ ये जो बुन है आपने क्या करना है, इसमें आपने प्लस करना है, अलिफ और नून लगाना है बस। आनी तो ये बन जाएगा किताबानी, किताबानी इस तरह लिखा जाएगा, ये किताबानी, ठीक है। इसी तरीके से कलमुन कलमानी, मस्जिदुन मस्जिदानी, साअतुन साअतानी। ये साअतानी इसलिए क्योंकि आखिर में गोल ता से एंड हो रहे, जितने वाले भी जितने भी गोल ता से एंड हो रहे हैं तो उनके आखिर में ये भी आनी आनी आएगा। साअतुन साअतानी, मिफ्ताहुन मिफ्ताहानी, ठीक है ना, कलमुन कलमानी, मदरसतुन मदरसतानी, बैतुन बैतानी, ठीक है, वलदुन वलदानी, रजुलुन रजुलानी, इमरअतुन इमरअतानी, बिन्तुन बिन्तानी, ठीक है जी बाबर भाई। ये साथी हम पढ़ कह रहे हैं बाबर, ये क्या हम पढ़ रहे हैं? डुअल सिंगुलर अरबी जबान के अंदर एक होता है सिंगुलर, एक किताब है, ठीक है ना। तो किताबानी मतलब नाउ टू बुक्स, ठीक है। हम डुअल पढ़ रहे हैं अरबी जबान में, डुअल कैसे okay. बनता है, ठीक है ना। एक तो सिंगुलर है वन बुक, जिसे हम अ बुक कहते हैं। अरबी जबान कहती है पहले वन बुक है, फिर टू बुक्स हैं, और फिर मोर देन टू होगा तो वो बुक्स कहलाएंगी, है ना। उर्दू में और इंग्लिश में तो क्या होता है, एक एक से ज़्यादा जो होंगी वो जमा है। अरबी कहती है नहीं, एक फिर दो से ज़्यादा जो है वो जमा है। तो दो से ये जो डुअल के लिए हम इसको डुअल कहते हैं, मुसन्ना अरबी में कहते हैं अल मुसन्ना, ठीक है। डुअल को अरबी में कहते हैं, पहले मैं आपको लिख के रहता हूँ, अल मुसन्ना ता से है अल मुसन्ना, अल मुसन्ना, ये है अल मुसन्ना मतलब डुअल दो, ठीक है ना। कोई भी चीज दो, तो किताबुन एक बुक, किताबानी दो बुक्स, कलमुन एक पेन, कलमानी दो पेन, मस्जिदुन एक मस्जिद, मस्जिदानी दो मस्जिदें, बैतुन एक घर, बैतानी दो घर, वलदुन एक लड़का, वलदानी दो लड़के, ठीक है। इसी तरीके से बिन्तुन एक लड़की, बिन्तानी दो लड़कियां, ठीक है। इसी तरीके से इमरअतुन एक औरत, इमरअतानी दो औरतें, शजरतुन एक दरख्त है, शजरतानी दो दरख्त हो गए, ठीक है। अभी आपने पढ़ा सकुफुन सकुफानी, सतुन सतुहानी, बस अलिफ नून लगा देना है एंड में आखिर में, जैसे मैंने आपके सामने लिखा है ना, किताब उनमें मैंने क्या किया, प्लस अलिफ नून लगा दो, तो वो डुअल बन जाता है। तो
तो अलिफ नून लगाते हैं घरे एंड में कुछ भी हो, साअतुन आखिर में ता आ रहा है ना, अलिफ नून लगाए तो वो तानी बन जाएगा साअतानी, ठीक है। गुरफतुन आपने पढ़ा हुआ है गुरफतानी, ठीक है। इसी तरीके से महफजतुन पर्स को कहते हैं तो महफजतानी, ये हम पढ़ने जा रहे हैं इंशाल्लाह, ठीक है। तो ये डुअल का कॉन्सेप्ट है अरबी जबान में, आपने सिर्फ नून लगाना है। अच्छा एक और बात बताऊँगा आपको कि एक तो ये कि जब आप एक तो आपने ये बना दिया मिसाल के तौर पर, अगर मैं कहता हूँ मुसन्ना है, ठीक है, अच्छा मैंने लिखा हादा किताबुन, ठीक है, हादा आप लोग पढ़ चुके हैं, हादा किताबुन का मतलब है दिस इज अ बुक, ठीक है। तो अब जब आप कहेंगे ना कि ये दो किताबें हैं, तो दो किताबों के लिए तो आपने लिख दिया भाई किताबानी, लेकिन आपने जो हादा कहना है ना, यह अब आप सिर्फ हादा नहीं कह सकते, ठीक है, क्योंकि ये हादा की फॉर्म भी चेंज होगी अकॉर्डिंग टू द डुअल। तो ये हो जाएगा हादानी, हादा के साथ भी आनी लगेगा, हादा के साथ अलिफ पहले से मौजूद है, सिर्फ नून लगा देंगे उसको आनी बनाने के लिए, तो ये बन जाएगा हादानी किताबानी, ठीक है। इसका मतलब है ये दो किताबें हैं, इंग्लिश में हम कहेंगे दीज आर टू बुक्स, इंग्लिश में हम मजबूर हैं, हम उसका तर्जुमा क्या करेंगे नहीं कर सकते। कुरान मजीद के अंदर सबसे बेहतरीन मिसाल डुबल की है सूरतुर रहमान, ठीक है, फबी अय्यि आला रब्बिकुमा तुकज्जिबानी, तुम अपने परवरदिगार की तुम दोनों कौन मतलब झुटलाओगे, कौन झुटलाओगे तुम दोनों, फसो बी अय्यि कौन सी आला नेमतें, आला ई नेमतें रब्बिकुमा, देखें आप रब्बिकुमा है उसमें, तुम दोनों का रब तुकज्जिबानी तुम दोनों झुटलाओगे, ठीक है ना। इसी तरीके से ये असल में ये है असल में रब्बुल मशरिकानी व रब्बुल मगरिबानी, असल में ये मशरिकानी और मगरिबानी है, लेकिन हम इसको क्या पढ़ते हैं रब्बुल मशरिकैनी व रब्बुल मगरिबैनी, ऐसा क्यों पढ़ते हैं इंशाल्लाह ये आपको जवाब बाद में मिल जाएगा, ठीक है ना। बैनहुमा बरज़खुन ला यबगियानी कुल्लु मन अलैहा फान, ठीक है ना, फ़ानी वयबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इक्राम, ठीक है ना। इसी तरीके से क्या है ज़वाता अफनानी फ़ीहिमा अयनानी तजरियानी, ठीक है ना, फ़ीहिमा मिन कुल्लि फ़ाकिहतिन ज़ौजानी। तो आप देखेंगे पूरी सूरतुर रहमान अरबी ज़बान अरबी में डुबल की बेहतरीन मिसाल है। जी शुएब सर, ये जो हाजा दिस होता है इसी तरह से हाजानी ये दीस बन जाएगा, हम लोग इंग्लिश में तर्जुमा करने पे मजबूर हैं, हादानी दीस, आप करें हादानी का तर्जुमा तो इसीलिए देखें दीज ही होगा ना, जी बिल्कुल दीज ही कहेंगे और क्या कहेंगे, दीज आर टू बुक्स, और क्या आप करेंगे तर्जुमा नहीं कर सकते ना, ये दोनों हाँ ये दोनों दो किताबें हैं, असल मतलब क्या होगा ये दोनों हादानी ये दोनों किताबानी दो किताबें हैं, तो ये दोनों में से दो में से आपने कॉमन ले लिया, दो को बाहर निकाल दिया तो बन गया ये दो किताबें हैं, है ना। अब आप सोचिए कि ये एक छोटी सी चीज़ है, तो देखें हम खुद तर्जुमा ढूंढ रहे हैं और हम कह रहे हैं वाकईतन कि वी डोंट हैव एनी चॉइस, हमारे पास कोई और चॉइस नहीं है कि हम इसको दीज करें, दीज आर टू बुक्स, है ना, और कोई चॉइस नहीं हमारे पास कि हम इंग्लिश में दीज कहें, क्योंकि इंग्लिश में डुअल है ही नहीं, चलो उर्दू में तो हमने ये दोनों कह लिया, लेकिन इंग्लिश में आप क्या जस्टिफाई करेंगे। जी सर अशरा बाबर जी, सर आपने बताया था कि वन या दो, वन और टू या फिर टू और मोर, टू और मोर के लिए आप डुअल या प्लूरल इस्तेमाल करते ना, मैंने कहा था वन फिर टू फिर मोर देन टू, एक तो वन है किताबुन, वन किताबुन हो गई, वन कलमुन हो गया, है ना, वन कलमुन वन किताबुन वन मस्जिदुन वन बैतुन वन बलदुन वन बिंतुन, ये तो वन हो गया जिसे हम वाहिद कहते हैं, ये सिंगुलर कहते हैं। डुअल में जब आएंगी आप तो मैंने आपके सामने लिखा हुआ ये किताबानी कलमानी, ये डुअल है तो टू और मोर होगा, अच्छा सही है ठीक है, मैं समझी वन और टू के लिए एक ही है, नहीं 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 नहीं, वन अलग फिर टू अलग और फिर मोर देन टू प्लूरल है, ठीक है। जी बाबर हुसैन
ये मेरे ऐसा हो सकता है कि इसको यू लिखा जा सकता है, पेयर ऑफ शूज कपल की फॉर्म में भी लिखा जा सकता है, लेकिन उसमें कपल और पेयर ऐड करना पड़ेगा। मैं आपको ये तो बता रहा हूँ, आप ट्रांसलेशन करने के लिए जाएंगे तो यू विल बी द यू नो आप सबसे ज्यादा मासूम आप ही होंगे, यू विल बी द इनोसेंट पर्सन, ठीक है ना। इसीलिए आप अंदाजा करें कुरान मजीद के जो लोग तर्जुमा करते हैं, एक तो ये लोग बहुत ज़हीन होते हैं, बहुत ज़बरदस्त होते हैं, और आप अंदाजा करें उनके लिए कितना बड़ा चैलेंज होता होगा कुरान मजीद को तर्जुमा करना। और आप लोग इंशाल्लाह जब अल्लाह ताला आप लोगों को इस अरबी के अंदर आगे बढ़ाए, आप लोग के इल्म में तरक्की दे, आप लोग खुद नोटिस करेंगे कि वाकईतन इस ज़बान को जानना कितना ज़रूरी है कुरान को समझने के लिए, हमारे दीन को समझने के लिए। वरना कोई भी इंसान किसी से भी खेल सकता है, ख़ास तौर पे आजम की तो इतनी बड़ी आवाम है, आप सोच लीजिए पूरा पाकिस्तान, बांग्लादेश, इंडिया, जहाँ कहीं भी जिसकी ज़बान अरबी नहीं है, भले वो मुसलमान सही, लेकिन उसके लिए अरबी ज़बान का जानना कितना ज़रूरी है। तो क्यों? क्योंकि आप खुद अंदाज़ा कर लेंगे कि वाकईतन तर्जुमा मुमकिन नहीं। इफ़ नाउ यू कैन अंडरस्टैंड, आप लोग देखें समझ रहे हैं हादानी किताब आनी, आपको समझने में कोई टेंशन नहीं हो रही है, लेकिन आपको तर्जुमा करने में टेंशन हो रही है। अब जिसको हादानी किताबानी का मतलब जिसने नहीं पढ़ा है, तो ज़ाहिर बात है यार उसके लिए तो बहुत मुश्किल होगा, वो तो बोलेगा दीज आर टू बुक्स, ठीक है ना। तो मैं आपको छोटी सी मिसाल दे रहा हूँ, मतलब समझाने के लिए बता रहा हूँ कि जब ये चीज़ आगे जाके अपर लेवल पर जाती है तो कितने ज़्यादा मसाइल होते हैं तर्जुमा करने वालों के लिए ख़ास तौर पर। तो दे मतलब इसीलिए हमें ज़रूरत पड़ती है, बहुत सारे तर्जुमे पढ़ने की ज़रूरत पड़ती है कुरान मजीद के, तब जाके हमें हमारा एक जहन बनता है, हम बहुत वाजे होता है, और उस इन सारे तर्जुमों से भी हम फ़ायदा जब उठाते हैं जब हमें अरबी ज़बान आती है असल में, तो हमें पता लगता है यस दिस इज़ द बेस्ट ट्रांसलेशन। और वो भी मेरी अपनी एक अंडरस्टैंडिंग होती है, मे बी पॉसिबल किसी और की अंडरस्टैंडिंग कुछ और हो, उसको बेस्ट पॉसिबल ट्रांसलेशन कुछ और लगे, है ना। तो इसीलिए याद रखिएगा ये अरबी ज़बान की एक बहुत ज़्यादा एक स्पेशलिटी ये है और उसकी अहमियत है। हम आगे जाके और जब इसके जुमले पढ़ेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि वाकईतन लर्निंग अरबिक इज़ अ ब्लेसिंग ऑफ कोर्स, ठीक है ना। तो अल्लाह ताला से हम दुआ ही करते हैं, अल्लाह ताला हमारे इल्म में सब में अमल में बरकत दे, और हमें इसके जो राज हैं और इसकी छुपी हुई जो बातें हैं अल्लाह ताला हमारे ऊपर वो राज अरबी ज़बान के खोल दे, आमीन या रब्बुल आलमीन। ठीक है, तो ये हम पढ़ने जा रहे हैं इंशाल्लाह डुअल, ठीक है। आइए इसको पढ़ते हैं, देखते हैं कि इन्होंने किस तरह दिया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ठीक है। देखें हादा हादानी दिस और दीज टू, यही तर्जुमा करेंगे इंग्लिश में आप, यानी कि ये दोनों, उर्दू में तो चलो हो जाएगा हादानी ये दोनों, ठीक है। आइए पढ़ते हैं हादा किताबुन व हादा किताबुन, हादा किताबुन ये एक किताब है और ये एक किताब है, इन्होंने जानबूझ के दिया है, दोनों का मतलब यही है हादा किताबुन व हादा किताबुन, ये एक किताब है और ये एक किताब है, दोनों मतलब लिखा हुआ है यहाँ पर हादानी किताबानी, ठीक है ना। ये दो इनके इन्होंने कहा कि देखें दो जुमले थे, दोनों जुमलों को इन्होंने एक बना दिया, हादानी किताबानी दीज आर टू बुक्स, ये दोनों दो किताबें हैं, ठीक है ना, ये दो किताबें हैं हम कहेंगे अपनी ज़बान में। अगर आपने इसको वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेट करना है तो हादानी ये दोनों, किताबानी दो किताबें, लेकिन ऐसा तर्जुमा हम करते नहीं हैं, ये दो किताबें हैं, तर्जुमा हम ऐसे ही करते हैं, ठीक है ना। हादा कलम उन व हादा कलम उन, तो दोनों मिलकर क्या बन जाएगा हादानी कलमानी, हादा तिलमीद उन व हादा तिलमीद उन, ये एक शागिर्द है और ये एक शागिर्द है, हादानी तिलमीदानी, माँ हादानी ये दोनों कौन है, माँ हादानी हादानी, सॉरी ये दोनों क्या है, सॉरी नॉट कौन, माँ का मतलब वट होता है, तो माँ हादानी ये दोनों क्या है, हादानी किताबानी, माँ हादानी, हादानी कलमानी, मन हादानी, अब ये मन आ गया, तो ये दोनों कौन है, हादानी तिलमीदानी, ये दोनों शागिर्द हैं। जिस तरीके से हादा और हादानी होता है वैसे ही हादी ही के साथ आता है हादानी, ठीक है ना, हादी ही के साथ क्या आता है हादानी, मतलब वही है। तो अब जारी बात है फीमेल के लिए आप क्या कहेंगे भाई, हादानी, अगर दो कोई चीज़ दो फीमेल्स हैं, अब हम पढ़ के देखते हैं हादी ही साहतुन व हादी ही साहतुन, ठीक है ना, ये भी ये एक घड़ी है और ये भी एक घड़ी है और ये एक घड़ी है, तो दोनों को मिला के बना हादानी साहतानी, ठीक है ना, दीज आर टू वॉचेस, ये दो घड़ियाँ हैं, हादी ही कुर्रासतुन व हादी ही कुर्रासतुन, कुर्रासा कहते हैं नोटबुक को, आपको पता है, तो हादानी कुर्रासतानी, ये दीज आर टू नोटबुक्स, ये दोनों दो नोटबुक्स हैं, हादी ही तालिबतुन व हादी ही तालिबतुन, तालिबा आपको पता है कि फीमेल स्टूडेंट है, तो हादानी तालिबतानी,
ठीक है, तो ये दोनों दो तालिब इल्म हैं, दो स्टूडेंट्स हैं। माँ हातानी, व्हाट आर दीज टू? माँ हातानी, हातानी साहतानी, मन हातानी, हातानी तालिबतानी, माँ हादानी, हादानी किताबन व कलमन, ये भी सही है। ये दोनों एक किताब है और एक कलम है। मन हादानी, हादानी खालिदन व महमूदन, इन्होंने क्या किया, नाम लिख दिए, ठीक है ना। आप दो बंदों के नाम लिख दें तो हादानी तो कहेंगे ना आप, कि दीज आर टू, दीज आर टू कौन है, हादानी खालिदन व महमूदन। यानी कि आपने जब भी दो बंदों के लिए कहना होगा, दो बंदों की तरफ आप इशारा करेंगे तो आप हादानी यूज़ करेंगे, दो खवातीन की तरफ इशारा करेंगे तो हातानी करेंगे, ठीक है। माँ हातानी, हातानी साहतुन व कुर्रासतुन, मन हातानी, हातानी फातिमतु व ज़ैनबु। देखिए मैंने बताया, दो लड़कियों की तरफ आप इशारा करेंगे तो हातानी कहेंगे, दो मर्दों की तरफ करेंगे तो हादानी कहेंगे। ये है डुअल का कॉन्सेप्ट, और ये बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं आएगा आपको, देखिएगा बस ये सिर्फ एक मतलब आ गया। इसकी आगे एप्लीकेशन आएगी, इसके आगे डिफरेंट फॉर्म्स आएंगी, दैट आई विल डिस्कस इंशाल्लाह। आगे चलते हैं, ये देखें इसके अंदर। अब ये मैं आप लोगों से पूछता हूँ, मैं आप लोगों का नाम लेता हूँ इंशाल्लाह, क्योंकि ये मैं चाहूँगा कि आप लोग मेरे साथ मिल के करें, ठीक है। ये हम अपनी नोटबुक में भी करेंगे, लेकिन पहले हम सब मिल के करते हैं, ठीक है। आइए भाई, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मुझे बताएंगी अंबर, ठीक है। मेरे पास दो किताबें हैं। दो किताबें तो किताबानी हो गया। हाँ, मेरे पास ये मैं आपको लफ्ज बताता हूँ, हातानी नहीं, एक मिनट रहे, हातानी किताबानी नहीं, हातानी नहीं, तो क्या ये दो किताबें हैं? हाँ, मेरे पास क्या हुआ? जी जी बताता हूँ, असल में ये पहला ही जुमला जरा थोड़ा आ गया। अरबी में कहते हैं मेरे पास के लिए इंदा, एक लफ्ज है इंदा, ठीक है, पहले समझिएगा इसको। इंदा का मतलब है के पास, क्या मतलब है इंदा का? के पास, के पास इनकी, जिसको हम इंग्लिश में कहेंगे विद, ठीक है, इंदा, ठीक है, इसका मतलब है के पास है। इसका और इसको हम इसमें बताया ना कि इंग्लिश में हम कहेंगे विद, जी ठीक है, इसको हम विद ही तर्जुमा करते हैं। अच्छा, अब जब हम क्या करेंगे, जो जो अटैच प्रोनाउंस थे ना, फिर हम वो यूज करते हैं। जब मैं कहूँगा इंदी, मतलब मेरे पास, जी मेरे पास, ठीक है, ठीक है, वो हो जाएगा। एक सेकंड, आई एम सॉरी, इंदी का मतलब होगा मेरे पास। अच्छा, इंदका क्या मतलब होगा? तुम्हारे पास, तुम्हारे पास, माशाल्लाह। इंदकी गर्ल के लिए, तुम्हारे पास, जी जी बिल्कुल, ठीक है ना। इंदहू उनके पास, हाँ उनके पास या उसके पास। इंदहा उस लड़की के पास, एक्सेलेंट एक्सेलेंट, ठीक है ना। इसी तरीके से इंदना हमारे पास, ना हमारे, जी हमारे पास, हमारे पास, जी हमारे पास, ठीक है। तो इंदी आप क्या कहेंगे, आप इंदी, इंदी किताबानी, इंदी किताबानी, ठीक है, वेरी गुड, माशाल्लाह, एक्सेलेंट। अच्छा जी, दो कलम है बाबर भाई, बाबर भाई, हाजानी कलमानन, नहीं हाजानी तो आते के हाजानी आप जब यूज करते हैं जब आप इशारा कर रहे होते हैं। अभी इन्होंने कहा सिर्फ दो कलम है, कलमानन, कलमानी। अच्छा देखिए जुबैर भाई प्लीज, मतलब जिसकी बारी होगी ना वो जवाब देगा, प्लीज देखो जी, दो कलम है, कलमानी, कलमानी, ठीक है। दो तख्तियां हैं, जी जुबैर भाई आप बता दो, क्यों का भूल गया, तख्ती को क्या कहते हैं, नीचे देख लेते हैं, सबूरा, सबूरा, सबूरा कहते हैं वो, तो बोर्ड, वो तो बोर्ड को कहते हैं ना सर, उसको आप बोर्ड में ही कंसीडर कर लें। तख्तियां, अब इनका क्या मुराद है, देखें असल में ये इस जो किताब आपके सामने मैंने शेयर की है ना, इसकी बहुत सारी चीजें जो है वो पुरानी है, ज़ाहिरी बात है, तो इसकी इसमें तरीका बहुत अच्छा दिया हुआ है हमने, इसलिए इसमें से लिया हुआ है कॉन्सेप्ट समझने के लिए। आप तख्तियां कंसीडर, हाँ असल में, हाँ सबूरा कहते हैं, सबूरा ही तख्तियों को भी कहते हैं, ज़हन में रखिएगा। वो एक होती है सबूरतुल जिदार, वो जो वॉल बोर्ड होता है, हाँ दीवार पर लटकाते हैं, और वैसे भी सबूरा कहते हैं, ठीक है। अच्छा, और दो कॉपियां हैं, अब देखिए उन्होंने कापियां लिखा हुआ है, नोटबुक, ठीक है, दो कापियां हैं, ये बताएंगे हमाद भाई,
कॉपी की क्या थी? कुर्रासतुन कहते हैं कॉपी को या नोटबुक को। तो दो कॉपियां क्या होंगी अहमद भाई? कुर्रासतानी। बस कुर्रासतानी, ठीक है। अच्छा अब आप बताएं इमरान भाई, खालिद के दो भाई और दो बहनें हैं। भाई अखुवानी, अखवानी, अखवानी। और बहनें? बहनें बिन बिंती या नहीं? नहीं नहीं नहीं, बिंतानी। नहीं नहीं, बिंतानी भी नहीं। देखिए बहन को कहते हैं उख्तुन, ठीक है। तो उख्तानी हो जाएगी जी, तो उख्तानी हो जाएगा, ठीक है, उख्तानी, ठीक है, जुदा करना। अच्छा असलम के पास खालिद के, खालिद के रह गया ना, छोड़ दो उख्तानी तो ठीक है। अल खालिदु, नहीं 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 नहीं, खालिद को छोड़ो, वो छोड़ दे, जाना मुझे छोड़ दे, वो बाद में पढ़ लो। चलो ठीक, ठीक है जी। असलम के पास दो घड़ियां हैं। अच्छा ये मुझे बताएं, कौन बताएगा? फरीहा। इंदा असलम, असलम, असलमुन, पढ़िए असलमुन। इंदहु, इंदहु साअतानी। वेरी गुड, बस काफी साअतानी। अच्छा बाकी लोग अपने आप को म्यूट कर लें प्लीज, ठीक है ना। असलमुन इंदहु साअतानी, ठीक है। अच्छा उसके बाद, अच्छा ये मुझे आपको बताना पड़ेगा, देखें ये जो टोपियां होती है ना, टोपी को कहते हैं कलन सुवतुन, ठीक है। मैं आपको लिख के दिखा देता हूँ, अच्छा हो सकता है यहाँ पे दिया हो उन्होंने जी। देखें कलन, कलन सुवतुन, कलन सुवतुन कहते हैं टोपी को जो हम ऊपर सर के ऊपर पहनते हैं, तो ये कलन सुवतुन, तो कलन सुवतानी होता है, ठीक है। अच्छा इसी तरीके से जैसे हमने आपको लिखा ना अभी, असलमुन, असलमुन इंदहु साअतानी, बिल्कुल वैसे ही होगा। आफ्ताब भाई आप बता सकते हैं कि सईद के पास दो टोपियां हैं? सईद अंदी, हाँ सईद, उन सईद उन अंदी इंदहु, इंदहु सईद उन इंदहु कल सतानी कलन सुवतानी, कलन सुवतानी जी। सईद उन इंदहु, سعيد عنده كلس قلن سواتاني, قلن سواتاني جی سعيد عنده قلن سواتاني. اچھا اگر میرے پاس دو ٹوپیاں ہیں تو میں کیسے بولوں گا؟ میرے پاس دو ٹوپیاں ہیں. عندي, عني عين کے نیچے زیر ہے, عندي, عندي قلن سواتاني. ویری گڈ, عندي قلن سواتاني. تمہارے پاس اگر میں کہوں گا, تمہارے پاس دو ٹوپیاں ہیں تو کیسے کہوں گا؟ عندك, عندك, عندك قلن سواتانی. ویری گڈ ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ جزائے خیر آپ کو. اچھا کمرے میں دو کھڑکیاں ہیں. اچھا یہاں پہ آپ کو پریپوزیشن بھی یوز کرنا ہے. تو اسرا کین یو ڈو دس, کمرے میں یعنی کہ ان دا روم دیر آر ٹو ونڈوز. اچھا ہم دیکھتے ہیں ونڈوز کو کیا کہتے ہیں, نیچے لکھا ہوگا شاید, اگر یہاں نہیں لکھا ہوا تو کوئی بات نہیں, میں بتا دیتا ہوں. شباکن, شباکن بھی کہتے ہیں, ایک اور چیز ہے, ایک اور بھی کہتے ہیں. دیکھیں ہمارے پاس دو ہیں, ایک تو شباکن, ماشاء اللہ آپ نے بالکل صحیح بتایا, شباکن, ٹھیک ہے. ایک لفظ یہ ہے, اس کا مطلب ہے ونڈو, ٹھیک ہے. اس کو مجھے موبل لگانا ضروری ہوگا تاکہ آپ اس کو غلط نہ پڑھیں. یہ ہے شباکن, ٹھیک ہے. شباکن کا مطلب ہوتا ہے ونڈو, ٹھیک ہے. ایک اور لفظ ہے وہ بھی ونڈو کے لیے آتا ہے, وہ ہے نافذتن, ٹھیک ہے. نافذتن, فا کے نیچے زیر ہے, نافذتن, اس کا مطلب بھی ونڈو ہے. تو آپ اندازہ کریں ونڈو کے لیے دونوں لفظ ہیں, ایک میل بھی ہے اور ایک فیمیل بھی ہے. تو ڈیپینڈس کہ آپ نے کیا یوز کیا ہے, آپ چاہیں آپ شباکن یوز کر لیں, آپ چاہیں نافذتن یوز کر لیں, ٹھیک ہے. تو یہ آپ کے اوپر ہے. اچھا شباکن سے جب ہم اس کو دو کھڑکیاں کریں گے تو پڑے گا شباکانی,
और नाफिदतुन से क्या बन जाएगा, नाफिदतानी। ठीक है, अब बताइए कि कमरे में, इन द रूम देर आर टू विंडोज, कैसे कहेंगे? असला बाब, असला, सॉरी, अच्छा इस असला पे दस हमारे साथ हैं, असला गुरफा गुरफा तो इन द रूम, इन द रूम कैसे कहेंगे? फिल गुर जी माशाल्लाह, पढ़े पढ़े फी, आप सही कह रही हैं बिल्कुल, फिल गुरफा, फिल गुरफति, ठीक है, क्या आपने लिखवाया था, शुब्बाकानी जी, यहाँ पे नाफिदतानी दोनों सही हैं, एक्सीलेंट माशाल्लाह, फिल गुरफति शुब्बाकानी, बिल्कुल सही है, फिल गुरफति शुब्बाकानी। अच्छा ये दो दरख्त हैं, अच्छा एक सेकंड, अब मैं जरा देखूं मैंने किससे पूछा नहीं, ये दो दरख्त हैं, शुएब भाई जी सर, ये दो दरख्त हैं, दरख्त हो गया शजरतुन जी, शजरतुन कहते हैं ये दो दरख्त, हाज हाजी हाजतानी, हाजतानी निकाल नहीं आएगा उसमें, हातानी हातानी शजरतानी, माशाल्लाह, शातानी शजरतानी, ये दो फूल हैं, तो हातानी जहरतानी, ठीक है ना, तो ये माशाल्लाह एक्सरसाइज हो गई पूरी। अच्छा उर्दू में तर्जुमा आपको खुद करेंगे, ठीक है, उर्दू में तर्जुमा आपको खुद करेंगे, और ये चाहे आप लोग लिखा पढ़ लीजिएगा नंबर एक, और ये वर्ड मीनिंग जरूर लिखिएगा, ठीक है। सर मैंने काफी देर से हाथ खड़ा किया हुआ है, अच्छा माजर माजर मैंने देखा नहीं सर, मैंने के मेरे पास है ना जा रहा, जी जी बताइए बताइए, मेरे पास असल में जब पीडीएफ खुल जाता है ना तो मैं देख नहीं पाता हूँ, देखिए आप खुद देख रहे होंगे, मैंने पहले मिनिमाइज किया है, अब मैं ये देख रहा हूँ, देखें आप, क्योंकि उससे पहले मुझे नजर नहीं आता है जी, प्लीज। मेरा सवाल ये था कि अभी आपने बताया कि अगर दो मुजक्कर हैं तो हाजानी कहेंगे, और अगर दो मौना हातानी कहेंगे, लेकिन अगर हमें एक मुजक्कर एक मौना से, एक लड़का, ये एक लड़का एक लड़की है, अब उसमें मुजक्कर भी है और मौनस भी है, जी जी बिल्कुल, तो हम क्या कहें, तो भी हम मुजक्कर वाला सीगा यूज करेंगे, यानी हाजानी, हाजानी कहेंगे, जी बिल्कुल, जैसे कि कुरान मजीद में देखें आप, अल्लाह ताला ने मोमिनों और मोमिनात दोनों के लिए या अय्युहल्लज़ीना आमनू किया है ना, या अय्युहल्मुमिनात आपको कुरान मजीद में नहीं मिलेगा, अल्लाह ताला ने खवातीन का पर्दा रखा है, तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू से दोनों को मैसेज पहुंच जाता है, तो इसीलिए याद रखिएगा, जहां भी मुज़क्कर मौनस का जिक्र होगा तो उसके साथ ये मुज़क्कर का ही वो इस्तेमाल होगा, मुज़क्कर का सीगा हम उसको ग़ालिब रखेंगे, ठीक है ना, और हम उसमें वी नीड टू एड्रेस, हमें कॉल करनी है तो हम कॉल के अंदर भी किसी को बुलाने के लिए भी उसके अंदर मुज़क्कर का हम सीगा इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। इसीलिए देखिए मैं आपको बताऊं कि आप जब कहते हैं किसी को सलाम करते हैं तो क्या कहते हैं आप, अस्सलाम वालेकुम, देखा आपने कुम कहा आपने आखिर में, अस्सलाम अलैकुम, कुम, ठीक है ना। अच्छा अब अगर मिसाल के तौर पर अगर हम कहूँ, मैं कहूँ अस्सलाम, आप लोग अत्तहियात में क्या पढ़ते हैं, التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك کا، ठीक है ना, नॉर्मली हमें किसी खातून को क्या कहना चाहिए, السلام عليك کی है ना, नॉर्मली हमें किसी को क्या कहना चाहिए, السلام عليك کی कहना चाहिए, ठीक है। इसी तरीके से अगर हमें किसी मर्द को कहना चाहिए तो कहना चाहिए السلام عليك, ठीक है ना, लेकिन हम एक आदमी को क्या कहते हैं, السلام عليكم, भले खातून हो भले वो मर्द हो, हम क्या कहते हैं, अस्सलामु अलैकुम, तुम्हारे ऊपर सलामती हो। तो ये जहन में रखिएगा, इसका जवाब क्या है, पहले इसका जवाब सुन लें, अरबी जबान के अंदर क्या होता है, टू गिव समवन मोर रिस्पेक्ट, ठीक है ना, टू गिव समवन मोर रिस्पेक्ट हम क्या करते हैं, टू गिव समवन मोर रिस्पेक्ट हम एक इंसान के लिए भी जमा वाला प्लूरल वाली फॉर्म यूज करते हैं, ठीक है। मिसाल के तौर पे मैंने आपसे, मैं आपको इसका फर्क बताता हूँ आसान से, मिसाल के तौर पर बाबर भाई, ठीक है ना, मैंने बाबर से कहा, बाबर भाई से कहा अस्सलामुअलैका, तो इसका वैसे लिटरली तर्जुमा जो बनता है ना वो बनता है उर्दू के लिहाज से, तुम्हारे ऊपर सलामती हो। जब मैंने कहा अस्सलामुअलैकुम तो ये कुम तो इसका मतलब है बहुत सारे होते हैं सामने, ठीक है ना, तो हमने क्या पढ़ा है, का कुमा कुम, कुम तो बहुत सारे लोगों को कहते हैं जो आपके सामने हो, ठीक है ना, तो जब मैंने कहा अस्सलामुअलैकुम इसका मतलब मैंने बहुत सारे लोगों के जितनी एक इंसान को रिस्पेक्ट दी, टू गिव समवन मोर रिस्पेक्ट, तो हमारे लिए उर्दू में उसके लिए लफ्ज़ है आप पर सलामती हो,
ये जो तुम और आप का फर्क है ना, हम कहते हैं भाई आपके क्या हाल है और एक हम कहते हैं तुम्हारे क्या हाल है, ठीक है ना। तो एक होता है आपके क्या हाल है, ये जो आप है ये समझे आप अरबी जबान में क्या है, ये मुजक्कर का जमा का सीगा है, ठीक है ना। इसका मतलब है मेल प्लूरल हम यूज करते हैं, तो हम एक खातून के लिए भी क्या कहते हैं, आपके लिए मेल प्लूरल का हम सीगा यूज करते हैं, अस्सलामु अलैकुम, ठीक है ना, व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, आपके ऊपर सलामतियाँ हों, ठीक है। तो ये जहन में रखिएगा, इंशाल्लाह मैं चाहता हूँ कि हम अगला जो लेसन है थोड़ा सा उसको पढ़ लें, वो लेसन भी इंशाल्लाह अल्लाह की दाद से उम्मीद हो जाएगा। मैं देखता हूँ उसका कॉन्सेप्ट क्या है, ये तो बहुत ही आसान है, इसको पढ़ लेते हैं इंशाल्लाह, ठीक है ना, और बड़ा मज़ेदार है, इसको अच्छा है, पढ़ के मज़ा आएगा। अदरसुल हादी अशर है, अना नहनु अंता और अंतुमा, चार से चार प्रोनाउन यूज करेंगे, ये अना मैं, नहनु हम, अंता तुम, अंतुमा तुम दोनों, ठीक है। अना रजुलुन, आई एम अ मैन, वहादा रजुलुन एंड दिस इज अ मैन, मैं आदमी हूँ और ये आदमी है, नहनु रजुलानी हम दोनों आदमी हैं। अब जब हम कहेंगे ना दोनों आदमी तो हम नहनु ही कहेंगे, ठीक है ना, क्योंकि आपको पता है हमारे लिए हमारे पास जो फर्स्ट पर्सन है वो सिर्फ दो ही है, अना या नहनु, एक अना तो मैं हो गया, तो मुझसे ज़्यादा कोई भी होगा तो मैं उसके लिए नहनु कहूँगा, भले दो हो दो से ज़्यादा हो, क्योंकि हमारे पास अरबी ज़बान में फ़र्स्ट पर्सन दो ही है, एक अना और एक नहनु, ठीक है ना। तो अना रजुलुन वहादा रजुलुन, तो मैं आदमी हूँ और ये आदमी है, तो नहनु रजुलानी हम दो आदमी हैं, अंता रजुलुन व अंता रजुलुन, आप एक आदमी हैं और आप एक आदमी हैं, तो अंतुमा रजुलानी तुम दोनों दो आदमी हो, ठीक है ना, या यबूदार या इसका असल का मतलब तुम दोनों दो आदमी, ये मैं आपसे सिर्फ वर्ड टू वर्ड तर्जुमा कर रहा हूँ, अंतुमा रजुलानी यू बोथ आर मैन, तुम दोनों आदमी हो, ये मतलब है इसका। हुआ वलदुन वज़ालिक वलदुन हुमा वलदानी, ही इज अ बॉय एंड दैट इज अ बॉय, तो दे बोथ आर बॉयज, हुमा वलदानी दे बोथ आर बॉयज, मन अंतुमा हु आर यू बोथ, नहनु रजुलानी वी आर मैन, टू मैन, ठीक है, मन नहनु हु आर वी अंतुमा रजुलानी यू बोथ आर मैन, आप दोनों आदमी हैं, मन हुमा वो दोनों कौन हैं, हुमा रजुलानी वो दोनों आदमी हैं, अल अंतुमा मुस्लिमानी क्या तुम दोनों मुसलमान हो, नाम हाँ, नहनु मुसलिमानी हम दोनों मुसलमान हैं, हल नहनु पाकिस्तानी यानी क्या हम दोनों पाकिस्तानी, क्या हम दोनों पाकिस्तानी हैं, नाम अंतुमा पाकिस्तानी यानी जी आप दोनों पाकिस्तानी हैं, हल हुमा रजुलानी क्या वो दोनों आदमी हैं, ला बल हुमा वलदानी नहीं बल्कि, ये बल का मतलब होता है बल्कि, इंस्टेड क्या कहते हैं, बल बल्कि हुमा वलदानी वो दोनों लड़के हैं, मन अंतुमा तुम दोनों कौन हो, नहनु खालिदुन व महमूदुन हम कौन है, खालिद और महमूद हैं, अना नहनु अंता अंतुमा, अंति बिंतुन अच्छा अंति अंतुमा है सॉरी, अंति बिंतुन तुम एक लड़की हो व अंति बिंतुन और तुम एक लड़की हो, अंतुमा बिंतानी तुम दोनों दो लड़कियां हो, हिया बिंतुन व तिलका बिंतुन, शी इज अ गर्ल एंड दैट इज अ गर्ल, तो हुमा बिंतानी दे बोथ आर गर्ल्स, मन अंतुमा नहनु बिंतानी हु आर यू बोथ वी आर गर्ल्स, मन हुमा हु आर दे बोथ हुमा बिंतानी दे बोथ आर गर्ल्स, अल अंतुमा मुस्लिमतानी, असल में मुस्लिमतुन होता है तो उससे मुस्लिमतानी बन गया, अल अंतुमा क्या तुम दोनों मुस्लिम मुसलमान हो, नाम नहनु मुस्लिमतानी हाँ हम दोनों मुसलमान हैं, हल हुमा मिसरियतानी क्या वो दोनों इजिप्शियंस हैं, मिसरी हैं, मिसरियतान इसीलिए लिखा है, ला बल हुमा पाकिस्तानी यतानी नहीं बल्कि वो दोनों पाकिस्तानी हैं, मन अंतुमा तुम दोनों कौन हो, नहनु फातिमतु व ज़ैनब हम लोग फातिमा और ज़ैनब हैं, ठीक है। तो ये आसान है, आपने माशाल्लाह पढ़ा हुआ है, सिर्फ आपने इसको बैठ के एक मरतबा देखना है सही से, और इसकी बेहतरीन प्रैक्टिस क्या होगी कि जब आप ये कर लेंगे इंशाल्लाह। सबसे पहले इन्होंने आपसे कहा है कि एक काम ही करिए कि रक्सुन लिसानुन सदुरुन कल्बुन बतनुन आइनुन शफतुन साकुन कदमुन रिजलुन, ठीक है ना, इन सब को आपने पहले ढोल बनाना है, फिर इन अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करें, वजहानी अनफानी फमानी बतनानी जहरानी जिस्मानी हजारानी और जिदारानी, ठीक है ना,
مونس یدانی ادنانی کتفانی فخیدانی رخ بتانی سیارتانی زہرتانی شجرتانی، جیسے کہ ہادانی وجہانی ہاتانی یدانی، ٹھیک ہے؟ آپ چاہیں تو اس کو پڑھ لیجیے گا اور آسان ہے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ ہاں آپ کا کام زیادہ ہے، سب سے پہلے آپ نے یہ جو الفاظ دیے ہوئے اس کو آپ نے ڈول بنانا ہے، تسنیہ بنانا ہے، ٹھیک ہے نا، مصنع بنانا ہے، ایسا ہوتا ہے نا، مصنع کہتے ہیں، المصنع سا سے، المصنع کا مطلب ہے ڈول۔ تو پہلے آپ نے ڈول بنانا ہے، نمبر ایک۔ نمبر دو مطلب ان سب کے ان جملوں کا جو دیے ہوئے، نمبر دو پھر ان الفاظ کو آپ نے مذکر اور مونث دونوں کو جملوں میں استعمال کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور جملوں میں استعمال کرنے کے لیے اگر آپ کو جو ہے وہ کوئی مدد بھی چاہیے ہو تو آپ مجھے آڈیو واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں کہ سر دیکھیں اس کا یہ جملہ صحیح ہے یا سر اس کا یہ والا جملہ صحیح ہے، ٹھیک ہے؟ تو آج آپ لوگوں کا کام بہت زیادہ ہو گیا ہے، آپ لوگ جتنا کر سکتے ہیں، جتنی طاقت میں ہے ظاہری بات ہے، صرف اتنا کریے گا اور ہلکا رکھیے گا۔ اگر آپ کو موقع مل جاتا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو موقع دیتے ہیں، تو آپ بہت سارا کام کر لیجیے گا ان شاء اللہ، ٹھیک ہے نا؟ میرے خیال میں اپنی ہارڈ ڈی ٹیک 45 منٹس، 45 منٹ میں سارا کام آپ کا ہو سکتا ہے اگر آپ لگاتار بیٹھ گئے، ٹھیک ہے نا؟ تو لیکن یہ کہ اگر موقع نہیں مل پایا، ظاہری بات ہے انسان کی مصروفیت ہوتی ہے، تو آپ اپنی جتنا آپ کر سکیں اتنا کر لیجیے گا، اور پھر اس کے بعد پھر ہم ہمارے پاس پورا نیکسٹ ویک ہوگا، کیونکہ کل بھی ہمیں بہت سارا کام ملنے والا ہے۔ تو آپ صرف ایک تو مارک کر لیں اپنے کام کو جو میں آپ کو دے رہا ہوں ان شاء اللہ، اور اس کے بعد پھر کل ہم ویسے بھی ایک نیا ٹاپک پڑھیں گے ان شاء اللہ، ٹھیک ہے؟ کل ہم پڑھیں گے اپنا کمپاؤنڈ نمبر 2 پڑھیں گے ان شاء اللہ، اور دوسری والی بک سے پڑھیں گے۔ اچھا ایک ہم ایک کام ہی کرتے ہیں کہ ہاں پھر ہم پیج نمبر بتا دیں کون کون سا ہوم ورک کرنا ہے تاکہ آسانی ہو جائے۔ دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں، ایک تو یہ ہے پیج نمبر 26، پیج نمبر 26 اس کتاب کا، یہ کتاب آپ لوگوں کے پاس یقیناً ہوگی، الطریقۃ العاصلیہ۔ اگر آپ لوگ کہیں تو پھر کسی کے پاس اگر مس ہو گئی ہے کسی سے، تو میں اس کتاب کو پھر آپ کو بھیج سکتا ہوں، گروپ پہ شیئر کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے؟ پیج نمبر 26 ہے، اور پیج نمبر 28 ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد پیج نمبر 30 ہے، 26 28 اور 30، 26 28 اور 30، یہ تینوں پیجز ہیں جس میں سے آپ کو کام کرنا ہے ان شاء اللہ، ٹھیک ہے؟ اس کو آپ ذرا کریے گا ان شاء اللہ، آپ کو مزہ بھی آئے گا اور آپ کو آسانی بھی ہوگی۔ جی اسرا آپ کچھ کہہ رہی ہیں؟ مجھے یہ آپ سے کہنا تھا، یہ آپ اندا اندی لکھوایا تھا نا، تو یہ آپ نے 2 لکھوائے تھے، تو یہ آپ پلیز اگر زیادہ ٹائم نہ لگے آپ لکھوا دیں گے، باقی جو چھوٹی اے کے ساتھ، مطلب کے ساتھ آپ مطلب آئندہ کا، جی جی جی، اس کا اندا لکھوایا تھا میرے وہ ود کے پاس ہے نا، اور میرے پاس اندی، پھر چھوٹی اے کے ساتھ بھی لکھوایا تھا آپ نے، چھوٹی اے نہیں دوبارہ سے، دیکھیں جب آپ یا لگائیں گی نا تو وہ اندی بن جائے گا، صحیح نا؟ جب آپ یا لگائیں گی تو وہ اندی بن جائے گا، وہ ایک ہی آیا بس، اندی مطلب میرے پاس، ٹھیک ہے؟ اچھا اسی طریقے سے اور باقی اور کیا بن رہا تھا، اور مزید آپ نے 4-5 بتائے تھے، دیکھیں آپ ایک سیکنڈ ہو جائے پلیز، دیکھیں آپ شروع کریے، جو ہم نے اٹیچ پروناؤنس کیے تھے نا وہ ہو سے شروع ہوئے تھے، ہو ہما ہم ہا ہما ہننا، یاد ہے آپ کو؟ پھر ہم نے سیکنڈ پرسن ہے کا کما کم کی کما کننا، ٹھیک ہے؟ اور پھر یا اور نا، یاد آیا؟ بالکل، ان سب کے ساتھ آپ ایک مرتبہ کر لیجیے گا، میں آپ کو کر کے دکھاتا ہوں، دیکھیں عندہ اس کے پاس، عندہما ان دونوں کے پاس، عندہم ان سب کے پاس، عندہا اس لڑکی کے پاس، عندہما ان دونوں لڑکیوں کے پاس، عندہن ان سب لڑکیوں کے پاس۔ اب یہ تھرڈ پرسن ختم ہو گیا میرا، اب میں سیکنڈ پرسن میں آؤں گا، دیکھیں اگر آپ لوگ میرے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، سیکنڈ پرسن ہیں آپ لوگ، میں کہوں گا کسی میل کے لیے پہلے 3 کہتے ہیں ہم، ٹھیک ہے نا؟ ہمارے پاس میل یہاں پہ پلورل ہے نا الحمدللہ، پہلے میں سنگولر بولوں گا میل کے لیے، پھر ڈول، پھر پلورل، کیسے؟ عندک تمہارے پاس، عندکما تم دونوں کے پاس، عندکم تم سب کے پاس۔ اب میں آؤں گا خواتین میں، عندکی تمہارے پاس، ٹھیک ہے نا؟ عندکما تم دونوں کے پاس، عندکن تم سب کے پاس، ٹھیک ہے؟ یہ میرا سیکنڈ پرسن بھی ختم ہو گیا، اب آ جائیں فرسٹ پرسن پہ، عندی میرے پاس،
इंदना हमारे पास, ठीक है, मेरे ख्याल में आप शायद वाज़े हो गया होगा इंशाल्लाह। सही, ठीक ठीक बिल्कुल ठीक है ना। तो आपने ये करना है, मतलब वो अटैच और डिटैच प्रोनाउंस हैं सिर्फ और सिर्फ, अगर आप उनसे कनेक्ट करें ना तो इंशाल्लाह बहुत आपके लिए आसानी हो जाएगी, ठीक है। और अगर किसी को कोई सवाल हो तो प्लीज़ पूछ लें। ठीक है अलहमदिल्ला वाज़े, तो हम इंशाल्लाह चलते हैं फिर, ठीक है ना। और जी इमरान भी कुछ कह रहे हैं आप? नहीं नहीं जज़ाकअल्लाह, ठीक है ना। तो हम ये काम पहले मुकम्मल कर लेते हैं, कल हम कंपाउंड नंबर 2 पढ़ेंगे और उसकी एक्सरसाइज भी हम उसी किताब में से करेंगे, मदीना अरबिक रीडर में से, ठीक है ना। कंपाउंड नंबर 2 मुजाफुन मुजाफुन इलैही, ठीक है। और उसके हवाले से मैं आपसे स्लाइड भी शेयर कर दूंगा और मुजाफुन और मुजाफुन इलैही का क्या कॉन्सेप्ट है इंशाल्लाह ये मैं आपको बता दूंगा। और हम उसकी एक अच्छी खासी बड़ी एक्सरसाइज है माशाल्लाह से, वो हम उसके मतलब उसमें लॉन्ग लॉन्ग सेंटेंसेज हैं, वो हम सब मिल के इंशाल्लाह कल करेंगे तो बहुत मज़ा आएगा इंशाल्लाह, ठीक है। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला हम सब के इल्म में बरकतें अदा फरमाएँ और अल्लाह ताला अपनी ख़ास रहमत से इसको कबूल फरमा दें। अल्लाहुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।